दोस्तों, जो आपका वॉशिंग मशीन में जो पानी डाला जाता है कपड़े धुलने के लिए, यदि वो पानी रुकता नहीं है, धीरे धीरे करके कम होता रहता है, तो इसका एक सॉल्यूशन रहता है। आप जो है मशीन के पीछे आ जाइए और यहाँ आपका जो ये वाल्व लगा रहता है, अब क्या है, इस वाल्व को आप जो है खोल लीजिए। और खोल कर क्या होता है, आप इसको वाल्व को, जो ये रबड़ लगा हुआ है, इसको आप अच्छे से साफ़ कर दीजिए। और इसके साथ ही ये हमारा होल है, जो पानी आता है जो, तो इस वाल्व के अंदर क्या है, कपड़ों के छोटे छोटे क्या है धागे फंस जाते हैं, रेसे फंस जाते हैं, उसको आप साफ़ कर दीजिए। और इसको साफ़ करके आप वापस लगा दीजिए, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा।